Punjab Industries Minister Sundar Sham Arora today inaugurated new plant of Hero Motors Company at Hi-Tech Cycle Valley, village Ghanasu, near Ludhiana. Earlier, the cabinet minister also inaugurated the 8.5 kilometers long and 100 feet wide approach road connecting Chandigarh Road to Cycle Valley that has been constructed by PSEC with a cost of 66 rupees crore. He was also accompanied by Hero Motors Company CMD Pankaj Munjal, PSEC Chairman Garpreet Singh Bassi, PMIDB Chairman Amarjeet Singh Tikka, Punjab Youth Development Board Chairman Sukhvinder Singh Bindra, Senior Congress Leader Satvinder Kaur Bitti, SDM Dr. Baljinder Singh Dillon, besides several others. While speaking on the occasion, Pankaj Munjal informed that the Cycle Valley is a critical element in establishing HMC's global engineering and manufacturing chain with R&D facilities centered in Europe and manufacturing in India. He said that Hero E-Cycles LTD factory is a major component of Hero Motors Company's HMC ambition to make India a global manufacturing hub of premium bicycles and e-cycles. He said that the factory will help HMC augment its production capacity to 10 million units annually with a production of 4 million premium bicycles and e-cycles, majorly for global consumption. Along with the new plant, Hero E-Cycle Valley will also house a series of international component suppliers to achieve complete localization of manufacturing in India. Cabinet Minister Sundar Sham Arora said that this new high-end export-oriented manufacturing plant at the ambitious Cycle Valley will help in the generation of thousands of jobs and marks a major leap for the Make in India initiative. He said that the opening of the new plant by HMC marks the first phase of operationalization of the Cycle Valley. Spread across a sprawling 100 acres, the valley is expected to employ over 9,000 people when fully operational. The park is establishing a complete ecosystem for international component suppliers to localize production and help India eliminate its dependence on premium component imports. He said that the Capt. Amrinder Singh-led Punjab government is committed for promoting industry in the state, and that is why several big companies have decided to set up their mega units here. He said that very soon, many other companies would also be setting up their units in Cycle Valley Ghanasu. He said that it would not only boost economy of the state, but would also generate employment for thousands of Punjabi youth. While 50 acres of the valley houses the Hero E-Cycles factory, another 50 acres has been marked for a dedicated supplier's park. With HMC's global design, engineering and R&D facilities centered in Europe, Germany and UK, Hero E-Cycle Valley has been envisaged as the manufacturing hub to meet the rising demand for global exports. Pankaj Munjal said that over rupees 1,000 crore is being undertaken over 2 years in total outlay to operationalize the E-Cycle Valley and grow Hero International in EU and UK. While HMC is spending 350 rupees crore in operationalizing the E-Cycle Valley, the vendors are bringing in an estimated 400 rupees crore. Additionally, HMC plans to further invest 300 rupees crore over the next couple of years to fortify its brands, R&D and distribution across EU and UK, which becomes a pivot for its global ambitions. He said that HMC is already in advanced talks to finalize a joint venture with an international player for electric motor localization and another JV for manufacturing international quality alloy frames, suspension and CVT in India. Premium Bicycle Parts Makers Per Technologies, a subsidiary of Hero Motors Company, has already set up a manufacturing unit at the valley. With high-end component localization and innovation center,
The ecosystem is expected to upgrade HMC's manufacturing capability to make bicycles priced at $150 to $500 and e-bikes $1,000 to $5,000 against $60 today. The best-in-class ecosystem and a made-in-India hub will enable India to become a global hub of manufacturing international quality bicycles, e-bikes and auto components. Came to Ludhiana in Park Plaza Hotel and they said, Pankaj, you have to come there. Ek chalu ho chuka hai, 25% ke kareeb thoda bahut kaam rehta hai, jo baki 25 hai उसमें भी कहीं बिल्डिंग पूरी हो रही है, कहीं कोई मशीनें लग रही है। ऐसे मैं जब शुरू की थी हमने इस सड़क को, तब मैं यहाँ आया था। आज बनने के बाद आपकी तारीफ करूं कैसे, मैं मेरे पास कोई शब्द नहीं है जो आपने इंडस्ट्री बनाई। एक भी हमारा पार्ट बॉडी का कमजोर हो जाए ना तो वो चीज चलती है। मुश्किलें भी दूर होनी चाहिए, जो भी मेरे को यहाँ बताया गया है। तो मैं चाहता हूं एक नया सिटी जहां इंडस्ट्रियल सिटी जहां बसाए, और लुधियाना जो इंडस्ट्री की हब माना जाता है एक साइकिल वैली के नाम पे जो चीज यहां बनी है, मैं चाहता हूं कि जो भी आपकी पार्टी बाहर से आएगी ना, उनको कोई फर्क नहीं लगेगा कि मैं दुबई में घूम रहा हूं, जर्मनी में घूम रहा हूं, ऑस्ट्रेलिया में घूम रहा हूं, कहां भी घूम रहा हूं। ऐसी बने, जितनी अच्छी रोड बने, और जो दो चार चीजें मैंने देखी है मैंने अपने ऑफिसर को बोल दिया है, सारी इंटेलिजेंट पढ़ी लिखी टीम है। मैं सभी को आज जो हीरो साइकिल की ये जो इंडस्ट्री लगी है, आज आप देख रहे हैं कि कितना अच्छा है। ऐसे लग रहा है जैसे हम कहीं फॉरेन में हैं। और हीरो साइकिल ने जो इन्होंने बोला कि इनके 14 तरह की कंपनियां पूरे 14 कंपनियां पूरे वर्ल्ड में हैं, और ये पंजाब में इतना बड़ा ये जो साइकिल वैली बनी है, मैं समझता हूँ जो माननीय मुख्यमंत्री जी की सोच थी कि जब हमारी गवर्नमेंट आएगी 2017 में उन्होंने बोला था कि पंजाब इंडस्ट्री हब से भी जाना जाएगा। आज मेरे को उसकी शुरुआत लगती है इससे कि ये जो साइकिल वैली बनी है, वैसे तो हमारे पास 78,000 करोड़ की नई इन्वेस्टमेंट हुई है, लेकिन ये जो साइकिल वैली बनी है इसको देख के लगता है जैसे इसकी अप्रोच रोड है, जो बाहर से कंपनी आएंगी उनको इंग्लैंड, जर्मन, जहाँ भी साइकिल का काम होता है, इंडिया आके, पंजाब में आके कोई फ़र्क नहीं लगेगा। मैंने इनको शुभकामनाएँ दी हैं, इनकी टीम को शुभकामनाएँ दी हैं, माननीय CM साहब का संदेश दिया है, उनकी शुभकामनाएँ दी हैं। उन्होंने आप करना था, कल उन्होंने वैक्सीनेशन ली थी, उसके थोड़ा टेम्परेचर था, वो नहीं कर सके, उन्होंने आप करना था, तो मैंने शुभकामनाएँ दी। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो यूनिट यहाँ लग रहे हैं, 10,000 के करीब बच्चों को यहाँ रोज़गार मिलेगा। और सबसे बड़ी बात है कि जो अनएम्प्लॉयमेंट, जो पढ़े लिखे यहाँ देख, जितने भी मैंने इनके एम्प्लॉई देखे हैं, ये सारे आजकल जो मशीनरी, ऑटोमेटिक मशीनरी है और बहुत अच्छी मशीनरी है, ये हाथ काले करने वाली कोई बात नहीं है। पढ़े लिखे बच्चे जहाँ काम करते हैं, अच्छी सैलरी है, 9 से 10 हज़ार लोगों को जो 3 यूनिट लग रहे हैं उनको रोज़गार मिलेगा। और मैं इसके लिए भी इन कंपनियों को मुबारकबाद देता हूँ कि पंजाब की तरक्की के लिए जो रोज़गार है बहुत ज़रूरी है, और ये बच्चों को दे रहे हैं, इसके लिए मैं इनको सभी को मुबारकबाद दी। लेबर बड़ी तादाद में फिर से जाने शुरू हो गई है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि कोविड की वजह से फिर से लॉकडाउन। सर देखो, लेबर की कोई कमी पंजाब में नहीं है। जो स्किल्ड लेबर होती है ना, जब वो घर में जाती है तो थोड़ी बहुत ही प्रॉब्लम इंडस्ट्री को आती है, पीछे भी आई थी। मैंने अपने स्पीच में भी कहा है, हमारे पास 252 जो इंडस्ट्री रजिस्टर्ड है, उसमें हमने पिछले कोविड में भी हेल्थ डिपार्टमेंट की गाइडलाइन के मुताबिक सारी हमारी जितनी भी इंडस्ट्री 232 इंडस्ट्री को हमने चलाने की परमिशन दी थी, लेकिन सभी ने, पूरा इंडस्ट्री ने रोक दिया। हेल्थ डिपार्टमेंट की गाइडलाइन के मुताबिक उन्होंने इंडस्ट्री में काम किया, जितनी लेबर गई थी, मैं तो उनको अतिथि बोलता हूँ, वो हमारे अतिथि हैं, अब तो उनके घर यहाँ बन गए, बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं, वो तो अपने बुज़ुर्गों को मिलने जाते हैं, वापस आ जाते हैं। देखो, डर तो होता है, ये नहीं, तो इसलिए माननीय मुख्यमंत्री डेली बोलते हैं कि इसकी हेल्थ डिपार्टमेंट की गाइडलाइन फॉलो करो, मास्क पहनो,
बार बार हाथ धो। इसका सबसे बड़ा इलाज यही है कि हम प्रिकॉशन परहेज हो। अब देखो इन्होंने भी बोला है कि हमने ज़्यादा कट नहीं किया, मतलब इसकी वजह से कि कोविड ना फैले। तो अगर हमें कोविड से बचना है तो हमें प्रिकॉशन हेल्थ डिपार्टमेंट की गाइडलाइन के मुताबिक चलना पड़ेगा। ऐसी बात नहीं है, थोड़ा हमारे भी पंजाबी बाहर से आते हैं, जब कोविड की बात होती है तो हमारे भी पिछली बार 90,000 के करीब बच्चे हमारे वापस आए थे, चले जाते हैं। आज इसमें कोई आ जाएगी अगर लेबर गई है, वैसे ऐसी दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। हाँ, 78,000 करोड़ की नई इन्वेस्टमेंट हुई है, जहाँ दो, एक आदित्य बिरले यूनिट और एक दूसरा बैंक, हाँ जेके बिरला, जेके वालों ने हमारे साथ यहाँ एग्रीमेंट किया है। दो यूनिट और लग रहे हैं यहाँ पे, जो मैंने 9,000 और 10,000 के जॉब के लिए रिगेडिंग, ये तीनों यूनिट का बोला। और हमारे पास लैंड पड़ी है, और भी काफ़ी कंपनी आ रही हैं। जल्दी ही आपको एक बहुत अच्छी जो साइकिल वैली का दिखा आपको मिलेगा। आपने अप्रोच रोड देखी है, मतलब पहले इनको रास्ता और था, अब हमने मेन चंडीगढ़ रोड से इसका रास्ता लगा दिया है। और आने वाले दिनों में आपको एक नई चीज़ दिखेगी, एक इंडस्ट्री की हब नज़र आएगी। सर, इसके अलावा एक नवजोत सिंह सिद्धू ने आज बयान दिया, वो कह रहे कि विसाखी पर जो किसान है वो लगातार आंदोलन कर रहे हैं, उनको राहत देनी चाहिए थी। और दूसरा उन्होंने बेअदबी मामले पर भी उन्होंने बोला सर कि सर ये देखिए किसानों की बात है ना, ये तो कुछ सेंटर का लीडर है, उनसे पूछिए वो क्यों वहाँ बैठे हैं, हमारी बच्ची हैं बहनें बताएं वहाँ बैठी हैं। हम कितनी बार किसानों के लिए क्या माननीय मुख्यमंत्री भी बोलते हैं, हम भी सेंट्रल गवर्नमेंट को आपके माध्यम से भी मैं अपील करता हूँ कि उनकी मांगे हैं, उनको लगता है कि जो कारपेट घुराने हैं हमारी खेती, जो हमारी ज़मीन है वो चली जाएगी। उन्होंने कोई नई चीज़ नहीं मांगी, उन्होंने बोला है कि भाई हमें अगर आपने ये कानून बनाए हैं, हमारे जो उनके भी बच्चे पढ़े लिखे हैं जो खेती के एक्सपर्ट हैं, उनको राय लेके दोबारा बना लो। उन्होंने कोई नई चीज़ नहीं मांगी है, उनको लगता है, डर है कि कहीं उनकी ज़मीन ना चली जाए। वो आंदोलन पे बैठे हैं, उनकी बात मान लेनी चाहिए, आंदोलन ख़त्म होना चाहिए। इसके लिए मैं आपके माध्यम से भी सेंट्रल गवर्नमेंट को अपील करता हूँ कि इसको ख़त्म होने चाहिए। बेअदबी मामले पर उन्होंने कहा कि दोषियों को सज़ा होनी चाहिए, उन्होंने कहा कि जो रिपोर्ट है उसको जनता का। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कल भी बयान दिया था कि हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, तो हम सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं। तो ये तो मैं नहीं कह सकता कि सिद्धू साहब ने क्या कहा है जो उन्होंने, सिद्धू साहब भी हमारी कांग्रेस का पार्ट है, कोई ऐसी बात नहीं है, हर एक की अपनी कोई बात होती है। लेकिन यहाँ तक माननीय मुख्यमंत्री जी ने बोल दिया है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। सर, एक विरोध सर लेबर बड़ी गिनती में लेबर आ जी जंग है 45 साल तो घाटा ते लेबर जी मांग करते हैं इंडस्ट्री सर। देखो लेबर दे ले, जिथे भी इंडस्ट्री की लेबर है या मंडिया के अंदर लेबर है, उत्थे एज की कोई गल नहीं है। ये जिहड़ा 45 साल तक गल आम जनरल लोगों लिए, जी फ्रंट लाइन पर काम करते हैं जिन्हें भी हेल्थ के नाल रिलेटड सके, उन्होंने सारे दे लग रहे हैं, मंडिया के लग रहे हैं लेबर, जिथे फ्रंट लाइन वर्कर हैगा उत्थे एज का कोई चक्कर नहीं है। बाकी नहीं 45 है, हौली हौली सारे ग्रुप आ जाएंगे वो, लेकिन जोड़े फ्रंट लाइन पर काम करते हैं उन्होंने 20 साल तो उपर भी लग सकते हैं। सर, एक विरोध लगातार हो रहे हैं, गल करिए तो भगवंत मान ने एक ऑडियो के जरिए गलबात की टीचर के नाल, उन्होंने कहा कि जो ताड़ा इंसाफ हैगा उसको लेके असी आवाज चुका। सर, विपक्ष बंदा बैठा की बोलेगा, दसो की बोलेगा। हुण तो कोई भी विपक्ष होवे उन्हें सरकार ते इल्जाम लगाने हुंदे ने, गल्लां करनियां हुंदियां ने, इह गल नहीं है। पंजाब सरकार लोगों की सरकार है, जो 2017 असी वादे किए सी उन्हें पूरे कर रहे हैं और पूरे करांगे, और लोगों दी जो गल्लां ने माननीय मुख्यमंत्री उन्हें पूरा कर रहे हैं। तुसीं आने वाला समा देखो, विपक्ष को होर की करेगा विपक्ष, और विपक्ष ये तो कहेगा नहीं भी सरकार ठीक काम कर रही है, विपक्ष का इल्जाम ही लगाएगा ना, विपक्ष का काम है। ये कोई फर्क नहीं पैंदा, पंजाब के लोग जान रहे हैं कि माननीय मुख्यमंत्री पंजाब सरकार पूरी लोगों के लिए काम कर रही है। हैं जी, शमशेर सिंह दुल्लो जी ने कहते आवाज चुकी है जी नौकरियों में, सर वो साढ़े सीनियर लीडर है, उन्होंने बारे में की कहना।